أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما Unit 4 Collecting Things page 42 Dear students, in our previous lecture we read about unit number 3 and that was this morning is our history test. Now come to our unit number 4 which is on your page number 40 and that is collecting things. Collecting things mean चीज़ें जमा करना, चीज़ें इकट्ठी करना. ओके स्टूडेंट्स, आफ्टर रीडिंग दिस चैप्टर आई विल टेल यू अबाउट सम एसएलओज ऑफ दिस यूनिट. यू विल बी एबल टू कलेक्ट ईच एंड एवरीथिंग दैट यू नीड. यू विल बी एबल टू मेक अ स्क्रैप बुक इन विच यू पुट योर कलेक्शंस एंड यू विल बी एबल टू ड्राई अ फ्लावर. ओके डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल टेल यू सम डिफिकल्ट वर्ड्स which is in this chapter. So the first word is collect, mean gather, jama karna, pleasant, delightful, khushgawar, preserving, storing carefully, mehfooz karna, hobby, a favorite pursuit, mashghala, and archaeology, study of ancient culture, asare kadima ka ilm. So dear students, now come to reading. So dear student, in this unit we will read about some collecting things. Have you ever thought about making a collection of something? क्या आपने कभी सोचा है कि हमें कुछ जमा करना चाहिए? जो आपके स्पेयर टाइम होता है, आपका फारिग वक्त होता है, आप फारिग वक्त में अक्सर बैठते हैं, टीवी देखते हैं या कोई और जो है आप इसके अलावा कोई काम करते हैं, तो इससे बेहतर है कि आप कोई चीज़ जमा करें. So dear student, what kind of things do we collect? We collect stamps, shells, butterfly, hairs, feathers, leaves, stones, matchbox, covers, antiques, plates, customs, cars, and thousands of things. Now there are some collections, hats, antiques, shells, butterflies, feathers, leaves, stones, matchboxes and costumes. So dear students, many people fond of collecting some things. There is no rule of collecting things. It can be anything and everything. People have a choice to its own hobby. People can have a hobby and that can be stamps. It depends on their own choice. It also shows the taste of the owner. Students, a lot of hobbies are familiar beside the given one, but the most popular hobby is stamp collecting. Maybe the reason is this: people can obtain it very, very easily. People also choose flower collecting as a hobby. People collect flower and then dry it and took it in its scrapbook. And dear students, scrapbook is an album into which clipping or notes or pictures can be pasted. So dear students, मैं आपको flowers जो है उनको collect करने का तरीका बताऊंगी. So place the newspaper on a sheet of cardboard on top of the flower. Put another piece of newspaper and another piece of cardboard. Put a few heavy books on top and leave it for a few days. It will be ready to put it in your record book. Students, after reading, now come to the exercise of unit 4 collecting things. First of all, mention your date, May 6, 2020, and the day is Thursday. Write C.A means correction area. Writing should be neat and clean and follow the pattern. And the first question is, What kind of things do people collect? किस किस्म की चीज़ें लोग इकट्ठी करते हैं? People collects stamps, shells, butterflies, hats, feathers, leaves, stones, matchboxes, covers and antiques, etc. लोग क्या जमा करते हैं? मोहरे, सिपियाँ, तितलियाँ, टोपियाँ, पर, पत्ते, पत्थर, माचिस की डिबियाँ, कवर,
एंटीक्स एटसेट्रा, एंटीक्स कहते हैं पुरानी जमाने की चीजों को. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर टू, व्हाई वाज स्टैम्प कलेक्टिंग सो पॉपुलर, मोहर जो है वो जमा करना इतनी मशहूर क्यों है. आंसर इज स्टैम्प कलेक्टिंग वाज सो पॉपुलर बिकॉज स्टैम्प्स वर इजीली ऑब्टेन्ड. मोहर जमा करना मशहूर इसलिए है क्योंकि मोहरें आसानी से दस्तयाब हो जाती हैं. क्वेश्चन नंबर थ्री इज व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स यू विल नीड इन ऑर्डर टू स्टार्ट अ कलेक्शन ऑफ फ्लावर्स, यानी कि फूलों को जमा करने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत होती है. आंसर वी विल नीड अ नोटबुक, हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है, नोटबुक की, स्क्रैप बुक, हार्डबोर्ड, न्यूज़पेपर एंड अ मैग्नीफाइंग ग्लास. स्क्रैप बुक के बारे में मैं आपको रीडिंग में बता चुकी हूँ, हार्डबोर्ड की ज़रूरत होती है अखबार की और मैग्नीफाइंग ग्लास के बारे में भी मैं आपको बता चुकी हूँ. नाउ क्वेश्चन नंबर फोर इज व्हाई डू यू थिंक वन शुड नॉट पिक मोर फ्लावर्स देन वन नीड्स, यानी कि हमें एक फूल की ज़रूरत होती है तो हमें ज़्यादा क्यों नहीं तोड़ने चाहिए. आंसर वन शुड नॉट पिक मोर फ्लावर्स देन वन नीड्स, यानी एक की ज़रूरत है और ज़्यादा फूल नहीं तोड़ने चाहिए बिकॉज फ्लावर्स आर रेयर, फूल जो है वो हकीकी होते हैं, कीमती होते हैं. फ्लावर्स मेक इन्वायरमेंट ब्यूटिफुल एंड प्रोवाइड नेक्टर फॉर बीज, फूल जो होते हैं वो माहौल को खूबसूरत बनाते हैं और शहद की मक्खियों को आब हयात मुहैया करते हैं. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर फाइव, व्हाई इज अ मैग्नीफाइंग ग्लास यूजफुल बट नॉट एसेंशियल, यानी मैग्नीफाइंग ग्लास जो है वो यूजफुल है लेकिन ज़रूरी नहीं है. आंसर इज अ मैग्नीफाइंग ग्लास इज यूजफुल इफ वी वॉन्ट टू स्टडी लीव्स केयरफुली, यानी हम अगर फूलों की वो करना चाहें, स्टडी करना चाहें, तो इसलिए हमें मैग्नीफाइंग की ग्लास की ज़रूरत होती है. अदरवाइज आवर आइज आर गुड एनफ, लेकिन इसके अलावा जो है हमारी आंखें काफ़ी होती हैं देखने के लिए. क्वेश्चन नंबर सिक्स, व्हाट आर डिटेल्स यू कुड राइट इन योर रिकॉर्ड बुक, आप अपनी रिकॉर्ड बुक में कौन सी डिटेल, क्या डिटेल लिख सकते हैं. आंसर वी कुड राइट द नेम ऑफ फ्लावर्स, वेयर एंड व्हेन इट वॉज फाउंड, इट्स साइज, कलर एंड शेप, यानी कि हम अपनी रिकॉर्ड बुक में फूलों का नाम, कहाँ से आए, कहाँ से मिले, इसका इनकी जिसामत क्या है, इनका रंग और साइज शेप यानी इनकी क्या है. नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन, व्हाई डू यू थिंक न्यूज़पेपर इज़ यूज्ड इन फ्लावर प्रेस, आप क्यों सोचते हैं कि अखबार जो है वो फ्लावर प्रेस में यूज़ होती है. न्यूज़पेपर इज़ यूज्ड इन द फ्लावर प्रेस बिकॉज इट कैन सोप अप द प्लांट जूसेस, ये जो है प्लांट के जो जूसेस होते हैं उनको इजीली जज़ब कर लेती है. इट इज़ मोर ऑब्जर्बेंट देन अदर पेपर्स, ये दूसरे कागजों की निस्बत आसानी से जज़ब कर लेती है. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर एट, एंड क्वेश्चन नंबर एट इज़ कैन यू थिंक ऑफ एनी रीजंस, क्या आप कोई रीज़न के बारे में सोचते हैं फॉर नॉट कलेक्टिंग थिंग्स, चीज़ें जमा यानी नहीं की जा सकती. मेक अ लिस्ट ऑफ रीजंस अगेंस्ट कलेक्टिंग थिंग्स, इनके खिलाफ जो है कलेक्टिंग थिंग्स के खिलाफ एक लिस्ट बनाएं. अच्छा तो नंबर वन हो गई, इट कंज्यूम अ लॉट ऑफ टाइम एंड एनर्जी, ये बहुत ज़्यादा जो है वक्त को और एनर्जी को ज़ाया कर, कंज्यूम मीन एनर्जी ज़ाया करना, ज़ाया कर देती है. नंबर सेकंड इज इट कैन आल्सो बी वेरी एक्सपेंसिव, ये बहुत ज़्यादा महंगी हो सकती है. नंबर थ्री इज वी नीड स्पेस टू स्टोर थिंग्स, हमें जो है चीज़ें जमा करने के लिए, उनको स्टोर करने के लिए, इकट्ठा करने के लिए काफ़ी स्पेस की ज़रूरत होती है, इसलिए हम जो है चीज़ें जमा करने के बाज़ूकात खिलाफ भी होते हैं. स्टूडेंट्स इन योर नोट्स क्वेश्चन नंबर एट इज़ रॉन्ग, योर करेक्ट आंसर इज़ दिस वन. ओके, लर्न योर क्वेश्चन नंबर एट इज़ फ्रॉम माई लेक्चर. ओके, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़.